जगदीप जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए जगदीप जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। जिंदगी को आसान नहीं, बस खुद को मजबूत बनाना पड़ता है। जिंदगी को आसान नहीं, बस खुद को मजबूत बनाना पड़ता है। सही समय कभी नहीं आता, सही समय कभी नहीं आता, बस समय को सही बनाना पड़ता है। बस समय को सही बनाना पड़ता है।